ये एक दो तीन हफ्ते बस अब ये वाली पकड़ लें आप। उई आपका बहुत सांस है। ऐसे ही रहने दो, नहीं चलने दो, वो वाली जब वो भी देख लेंगे। उसका तो उस साइड तो वैसे भी नहीं लग रही भाई, ये मैं डिलीट कर वो एकदम से चली गई होगी सारी यार। और दिखाना रजत की। ये मुझे कुछ नहीं है फीचरिंग इन द वीडियो। इधर आना, वो चारों की फीचरिंग है। मैं अभी तो वीडियो में ले रही हूँ। फिर बाद में हम कॉपीराइट क्लेम करेंगे। It's uneven surface, no? What if this falls? Oh, it's a video. Yeah. It looks like It's like an apple pie tomato. factory kind of a thing. Kettle? देखिए ना यहाँ पे कैंप साइट से बस ये मान लिया बस बहुत है You should have put it under. गुरी जला दी भाई गुरी ने। ठंड है वैसे Then how will we? For Kaden, you don't have any of the snacks? इसको देखना टेढ़ा है। बात कर। maybe if we put the Guys, cheers. Happy 30th to Pratik. happy 41st हाथ में joint है। Kaden is looking funny now. चलने दो Oh, nice. देख देख दूरी को तर तू फिर ना बोल लगी तेरा तेरे सफर
हाँ नाइस आ गई हाँ बहुत क्लियर ना अच्छा डल गया कुछ तो गड़बड़ी हुई है। ये रहा, ये तो ना अब इसमें ये आते हैं तो तुम्हारे वाले में भी होंगे स्क्रैच करके थोड़ा सा, मतलब ज़्यादा नहीं कि उस एंगल पे कर दो बस कि निकले ना। निकले ना। Nice यार। हाँ मेरे को लगता है गीली मिट्टी 8-10 हैं, 4 इधर भी लगाने के। ठंडा ही नहीं दिया था। नहीं यार एक्स्ट्रा डरावनी सुनाऊंगा। मेरे को वैसे बिल्कुल वो सामने वैसे तो ठंडी इतनी है, फर्क नहीं पड़ता, पर फिर भी तो क्या करें छोटा नहीं पड़ेगा ये पैन नहीं नहीं, इसमें कुछ नहीं डलता और अच्छा हाँ मसाले नो टमाटर नथिंग। अच्छा ओके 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 फिर ठीक है। मैं जल्दी डाउन हो गई। मैं क्या कैसे करते हैं मनीषा क्या वो जो स्पीड कर देते जिसकी स्लो ये बस मसालों में पकता रहेगा बहुत देर। अच्छा इसका ढक्कन है हमारे पास? नहीं टक्कर देना भूल गया। वाह शैम्पी वाह। ये वाली मेरे लिए ही है, इसकी मत बनाओ। ये मैं खुद खाऊंगा। तेरे पास है तेरा क्रैकर क्रैकर चॉकलेट? यू वांट माय हेल्प? क्या? आजा। मेरी आंखों का पानी ना है बस इसका ये फटा हुआ है। चलो सही हो गया। नाइस यार। मस्त चटनी बनेगी इसकी। हाँ हाँ और मोमोज फ्राई कर रहे हैं, फ्राइड मोमोज। नाइस नाइस।
था पंजाबी अच्छा वैसे ठंड लग रही है लेट कंबल दूंगे नहीं बस अब तक